अस्सलामुअलैकुम टू ऑल माय व्यूअर्स। आज मैं आप लोगों को सर्दियों में मुर्गों में पाई जाने वाली बीमारी गले में खड़खड़, नाक से पानी बहना, आवाज़ बैठी हुई हो या फिर आंख से पानी बहने के मतलब बताऊंगा। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन दबा लें ताकि आपको मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। अगर आपका मुर्गा खाता पीता ठीक है, चलता फिरता भी ठीक है, मगर इसके सांस लेने के दौरान गले से खड़ खड़ की आवाज़ें आती हैं, अजान देते वक्त आवाज़ बैठी होती है, नाक से पानी का अखराज है या छींके मार रहा है या इसके अलावा इसकी आंखों से पानी बह रहा है, तो इसका इलाज देखने के लिए मेरी वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखें और किसी भी नुस्खा का इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह 2 से 3 दिन में मुकम्मल आराम आ जाएगा।